होगा अगर इस स्पीकर को हम धरती के अंदर हिला दी तो क्या होगा। चलिए हम इस एक्सपेरिमेंट को करते हैं और यह स्पीकर धरती के अंदर बजेगा कि नहीं बजेगा और हिलाते हैं धरती के अंदर। तो लेकिन एक और बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ, जो स्पीकर है इसके ऊपर हम एक पॉलीथीन का कवर लगा देंगे। नहीं केजिंग करने से पहले चलिए मैं स्पीकर को बजा कर दिखा देता हूँ, उसके बाद बज रहा है कि नहीं बज रहा है। चलिए इस Welcome to MC Music World. Bluetooth mode. तो देख सकते हैं गाइस यहाँ पर बहुत अच्छा से काम कर रहा है यह स्पीकर बॉक्स को। तो चलिए है और चलिए गाना बजा कर देखते हैं कि गाना बज रहा है या नहीं। तो गाइस देख सकते हैं इसका पूरा फुल साउंड कर दिए हैं, देख सकते हैं कुछ इस तरह से आवाज़ आ रहा है।